राजेश डामोर है और मैं झाबुआ डिस्ट्रिक्ट से आया हूँ। और मुझे मैं सर के पास मेरा आज पहला सेशन था और मैं इतना खुश हो रहा हूँ कि मैं इतनी खुशी व्यक्त कर रहा हूँ कि सर मेरा सेशन के बाद मुझे ऐसा लग रहा है कि मुझे 3-4 साल से मेरा नेक पेन और मुझे बैक पेन था। मैं बहुत परेशान रहता था और मुझे आज सर के पास मेरा पहला सेशन था, तो मुझे ऐसा लग रहा है कि मैं बहुत खुशी फील कर रहा हूँ। थैंक यू।